2024 भी खत्म हो गया। जिन्होंने साथ दिया उनका शुक्रिया, और जिन्होंने धोखा दिया उनका डबल शुक्रिया। क्योंकि नए साल पर हम ऐसे लोगों से दूर रहेंगे, ज्यादा मेहनत करेंगे और मजबूत रहेंगे। 2024 भी खत्म हो गया। जिन्होंने साथ दिया उनका शुक्रिया, और जिन्होंने धोखा दिया उनका डबल शुक्रिया। क्योंकि नए साल पर हम ऐसे लोगों से दूर रहेंगे, ज्यादा मेहनत करेंगे और मजबूत रहेंगे। 2024 भी खत्म हो गया। जिन्होंने साथ दिया